सो गाइज आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर गाइज यहाँ पर भी आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग में प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आपके पास वीवो का फ़ोन है या एमआई का है और यहाँ पर आप कोई रिकॉर्ड करते हैं, यानी कि अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग को चालू करते हैं कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए, तो वहाँ पर आपकी कई बार क्या होता है कि आवाज़ रिकॉर्ड होती है और कई बार क्या होती है वहाँ पर आपकी आवाज़ रिकॉर्ड नहीं होती है। तो गाइज यहाँ पर अगर आपकी आवाज़ रिकॉर्ड नहीं हो रही है तो आपको गाइज क्या करना है, कौन सी आपको सेटिंग्स को ऑन करना है जिससे आपकी जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग की आवाज़ जो है रिकॉर्ड होने लगे। तो गाइज यहाँ पर आपको अपने नोटिफिकेशन बार को ऑन कर देना है और यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन ये मिल जाएगा। तो गाइज आपको इस पर क्लिक कर देना है और कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। अब गाइज यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको ये इमेज क्वालिटी, यहाँ पर अगर आप इमेज क्वालिटी पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर अपनी इमेज को हाई और लो कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मेरी स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू है इसीलिए मैं यहाँ पर आपको कर नहीं सकता, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर हो नहीं सकता क्योंकि मैं खुद ही स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, मेरी आवाज़ आ रही है, ठीक है। अब गाइज यहाँ पर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग में आवाज़ नहीं आ रही है तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर ये एक ऑप्शन आपको शो हो रहा होगा, रिकॉर्ड साउंड। इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक कर देने के बाद दोस्तों वहां पर आपको 2-3 ऑप्शन मिलेंगे। तो सिंपली गाइज वहां पर आपको माइक्रोफोन ऑडियो वाला ऑप्शन को ऑन कर लेना है। माइक्रोफोन ऑडियो को ऑप्शन को ऑन कर लेते हैं तो आपकी आवाज़ जो है 100% रिकॉर्ड होगी। तो गाइज अगर फिर भी आपका कोई भी काम नहीं कर रहा है, अगर आपका रिकॉर्डिंग नहीं हो रही है तो यहाँ पर कुछ अगर आपके डिवाइस के अंदर एरर देखने को मिल रहा है, यानी कि इस नोटिफिकेशन में आपको ये वर्क नहीं कर रहा है, तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको प्ले स्टोर में आ जाना है। तो गाइज यहाँ पर प्ले स्टोर में आप आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। ये आपको डाउनलोड कर लेना है और यहाँ पर आपको ये वाला जो है डाउनलोड आपको कर लेना है। अब गाइस इसे आप डाउनलोड कर लेते हैं तो यहाँ पर इसकी सहायता से जो है आप अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग को कर सकते हैं। गाइस अगर आपका यहाँ से वर्क नहीं कर रहा है, वैसे तो 100% ये वर्क करेगा गाइस। अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पर अगर आपका ये ऐप काम कर रहा हो तो अच्छी बात है, अगर आपका ऐप भी काम ना करे तो आपको एक बार उसका क्लियर कैच कर देना है गाइस। तो गाइस ये सेटिंग आप अगर कर लेते हैं तो यहाँ पर आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग है 100% चालू हो जाएगी। तो गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। जय हिंद, जय भारत।